तो हेलो फ्रेंड, अरोमा जैन। तो फ्रेंड आपके पास कोई भी सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है और वहाँ पर कपड़े ड्राई करने के टाइम बहुत साउंड आ रहा है। वहाँ पर जो स्प्रिंग मोटर जो है वहाँ पर कपड़े देने के टाइम जो बैलेंस है, बैलेंस भी आप ठीक-ठाक ही कर रहे हैं। फिर भी बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है, साइड में ज़्यादा लग रहा है और साउंड आ रहा है। तो ये जो प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम किस लिए आ रहा है और कैसे ये प्रॉब्लम रिपेयर करना है, वही हम लोग इस वीडियो में दिखाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फिर इस सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में यहाँ पर स्पिन होने के टाइम बहुत साउंड आ रहा है। बैलेंस यहाँ पर कपड़े देने के टाइम बैलेंस रख रहे हैं, रख के यहाँ पर दे रहे हैं। फिर भी यहाँ पर थोड़ा सा स्पीड बढ़ाने से यहाँ पर साइड में टक्कर हो रहा है और बहुत साउंड आ रहा है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक साइड हो गया है, यहाँ पर मिडिल भी नहीं है। और यहाँ पर जो कपड़े रख रहे हैं वो भी ठीक ठाक ही हम यहाँ पर दे रहे हैं, फिर भी साउंड आ रहा है। तो ऐसे प्रॉब्लम आ रहा है, तो कैसे आपको रिपेयर करना है वही हम लोग इस वीडियो में दिखाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर पिछली साइड में जो कवर है, कवर आप ओपन कीजिए, ओपन करके देखिए। यहाँ पर दो मोटर आपको मिल जाएगा, एक स्प्रिंग के लिए यहाँ पर दिया गया है और एक वॉशिंग के लिए दिया गया है। तो यहाँ पर इस साइड में जो स्प्रिंग करने के लिए जो दिया गया है, ये आप लोग देख सकते हैं। यहाँ Bueno, पर घुमा के आप देखिए, यहाँ पर जो वॉशर, रबर का जो वॉशर है वो थोड़ा सा यहाँ पर फटा हुआ है। और इस मोटर के नीचे की साइड में यहाँ पर 3 स्प्रिंग आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर भी आपको देखना है, यहाँ पर किसी भी स्प्रिंग लूज़ हो गया है कि नहीं। तो यहाँ पर जो नाट है, नाट टाइट है, तो आपको इस यहाँ पर कुछ भी करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। ज़्यादातर ये ख़राब नहीं होता है। यहाँ पर जो प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम आगे आप लोगों को दिखाएंगे। तो ये सब आपको चेक करना है। सबसे पहले आप ये चेक कीजिए, यहाँ पर जो नाट है, नाट ठीक से यहाँ पर टाइट है कि नहीं, वो भी आपको चेक करना है। और एक चीज़, ये जो प्रॉब्लम है, यहाँ पर आप कोई भी कपड़े नहीं है, अभी एसी सप्लाई दे के यहाँ पर देखेंगे। तो अभी यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सप्लाई दे दिया है, अभी कोई भी साउंड नहीं आएगा आपको। मगर bueno, यहाँ Berlucci. पर एक दो कपड़े देने के बाद ही ये जो साउंड है, साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ पर जो स्क्रीन वगैरह है वो भी ठीक ठाक ही है। आप कोई भी इशू ड्राइवर से ऐसे करके आप प्रेशर दे के भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो 3 स्प्रिंग दिया गया है ये ठीक ठाक है कि नहीं। तो यहाँ पर जितना 3 स्प्रिंग है ये सब ठीक ठाक ही है, ठीक ठाक ही लगा हुआ है। तो ऊपर की साइड में प्रॉब्लम है, तो ये भी हम लोग ओपन करके अभी आप लोगों को दिखाएंगे। तो ये ओपन करने के लिए यहाँ पर जो टाइमर का जो सेक्शन है, ये सेक्शन ओपन करना पड़ेगा। तो ये सेक्शन ओपन करने के लिए यहाँ पर जो वॉशिंग का जो नॉब दिया गया है, ये नॉब हमने ओपन कर लिया है। अभी यहाँ पर जो स्क्रू वगैरह है, ये ओपन करने के बाद ही ये इजीली यहाँ से निकल गया है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर ड्राई करने के टाइम साउंड आ रहा है, तो इसी स्प्रिंग जो सेक्शन है, ये सेक्शन आपको ओपन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो गियर वगैरह है, ये हमने ऑलरेडी पहले ऐसे निकल लिया है। तो गियर में थोड़ा सा दिक्कत आ रहा था। तो अभी यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर ऊपर की साइड में एक ढक्कन दिया गया है और अंदर की साइड में ऐसे आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये पूरी तरह हम लोग ओपन करेंगे। तो ये ओपन करने के लिए यहाँ पर बाहर की जो सेक्शन है, इस सेक्शन को आपको निकलना पड़ेगा। तो यहाँ पर ऊपर की साइड में जो ढक्कन है, ये निकलने के लिए यहाँ पर 2 लॉक यहाँ पर दिया गया है। देखिए, थोड़ा सा प्रेशर देने से ही इजीली यहाँ से निकल जाएगा। अभी अच्छी तरह से यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर कोई भी स्क्रू वगैरह है कि नहीं। तो यहाँ पर हमारा जो मॉडल है, तो यहाँ पर कोई भी स्क्रू वगैरह नहीं है। यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रू ड्राइवर से प्रेशर देने से ही यहाँ पर जो ऊपर की साइड में जो कैबिनेट है, ये इजीली यहाँ से निकल जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर कुछ भी आपको कोई भी स्क्रू वगैरह आपको नहीं मिलेगा। तो थोड़ा सा यहाँ पर हम लोग स्क्रू ड्राइवर से प्रेशर देकर हमने ये निकल लिया है। तो यहाँ पर चारी साइड में एक एक छोटा छोटा करके लॉक दिया गया है, लॉक धीरे धीरे ये ओपन हो गया है। अभी ऊपर की साइड में इसी हिस्से को ओपन करने के लिए यहाँ पर मोटर के साइड में 2 नाट रहेगा। तो ऊपर की साइड में जो नाट है, वो नाट आपको ओपन करना पड़ेगा। तो ये देख लीजिए, यहाँ पर स्प्रिंग हो रहा है और यहाँ पर लूज भी लग रहा है। एक साइड में
थोड़ा सा हिल गया है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दो नाट आपको देखने को मिल जाएगा। तो ऊपर की साइड में जो नाट है वही हम लोग यहाँ पर ओपन करेंगे। और आपके वॉशिंग मशीन में इसी नाट में थोड़ा सा जंग वगैरह आ गया है, ओपन नहीं हो रहा है, तो थोड़ा सा केरोसिन ऑयल यहाँ पर दे सकते हैं, तो इजीली यहाँ से निकल जाएगा। जो भी साइज़ का स्पैनर यहाँ पर लग जाएगा वो स्पैनर से धीरे धीरे आप ओपन कर लीजिए। तो ये हमने यहाँ पर ओपन कर लिया है, आप लोग देख सकते हैं, ऐसे आपको देखने को मिल जाएगा। तो अंदर की साइड में एक बोल्ट रहेगा और ऐसे आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये बोल्ट टाइट देने के टाइम बाहर की साइड में जो बोल्ट है वो आपको टाइट देना है, उसके बाद अंदर की साइड में जो बोल्ट है बोल्ट आपको टाइट देना है। तो ऐसे करके आपको देखिए, यहाँ पर हमने मोटर की साइड में जो बोल्ट है वो भी हमने ओपन करके हमने अच्छी तरह से चेक किया है। तो आपको ऐसे कोई दिक्कत आ रहा है तो मोटर की साइड में जो बोल्ट है ये आपको ओपन करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। स्प्रिंग ट्यूब यहाँ पर पूरी तरह जाम हो गया है, यहाँ से नहीं निकल रहा है। तो एक केरोसिन ऑयल यहाँ पर आप दे सकते हैं, ऑयल दे के थोड़ा सा आप भिगा के रखिए। तो कुछ टाइम ऐसे रखने के बाद कोई भी स्क्रू ड्राइवर से आप पकड़ के रखिए, ऐसे मूव ना हो जाए। और ऊपर की साइड में जो ट्यूब है, ट्यूब आप मूव कीजिए, कोई भी एक साइड में आप धीरे धीरे करके मूव कीजिए। तो ये जो ट्यूब है, ट्यूब बाहर की साइड में निकल जाएगा। देख सकते हैं यहाँ से निकल गया है। तो ऐसे आपको देखने को मिल जाएगा। और नीचे की साइड में यहाँ पर देखिए एक बुश है और एक रबर का वॉशर यहाँ पर लगा हुआ है। तो रबर का जो वॉशर है ये पूरी तरह यहाँ पर ख़राब हो गया है। और जो बुश है, बुश भी हम लोग यहाँ पर चेक करेंगे। तो ये जो रबर का जो वॉशर है, ये वॉशर ख़राब होने की वजह से भी ऐसे प्रॉब्लम हो सकता है। तो फ्रेंड, मेरे इस केस में यहाँ पर जो बुश है, बुश पूरी तरह टाइट हो गया था और इस वजह से यहाँ पर जो रबर का जो वॉशर लगा हुआ है वो वॉशर यहाँ पर घिस गया है, ख़राब हो गया है। तो इस वजह से यहाँ पर थोड़ा सा साइड हो गया है और जो ट्यूब है, ट्यूब थोड़ा सा साइड हो गया है। इस वजह से यहाँ पर थोड़ा सा घूमने से यहाँ पर साउंड आ रहा है। तो यहाँ पर जो बुश लगा हुआ है, तो यहाँ पर आपको अच्छी तरह से क्लीन करके यहाँ पर ऑयल वगैरह देने से ये ठीक हो जाएगा। तो आपके जो वॉशिंग मशीन ऑलरेडी आपके घर में है, तो आप पीछे की साइड में जो ढक्कन लगा हुआ है वो खोल के थोड़ा सा आप यहाँ पर मोबिल वगैरह दे सकते हैं, दे के आप रख सकते हैं। आपके प्रॉब्लम नहीं है, फिर भी आप यहाँ पर थोड़ा सा ऑयल वगैरह दे के आप रखिए, तो ये जो प्रॉब्लम है ये प्रॉब्लम नहीं आएगा। यहाँ पर बुश पूरी तरह ड्राई होने के बाद ऐसे प्रॉब्लम आ जाएगा आपके वॉशिंग मशीन में। तो उस प्रॉब्लम आने के पहले ही आप ऐसे कर लीजिए, तो ये प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो ये खोलने में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, तो आपके ऐसे कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो थोड़ा सा केरोसिन ऑयल यहाँ पर दे दीजिए। देने के बाद हाँ, ऐसे करके कोई भी प्लास से आप धीरे धीरे करके ये ओपन कर लीजिए। तो देखिए ये लगभग ओपन हो गया है। तो ये जो बुश है और यहाँ पर जो वॉशर लगा हुआ है, तो ये बफर के साथ आपको एक साथ आपको लेना पड़ेगा। तो ऑनलाइन में 150 के आसपास आपको प्राइस में मिल जाएगा, लोकल मार्केट में भी आपको मिल जाएगा। तो ऑनलाइन का लिंक नीचे इसमें दे देंगे, वो आप जाकर आप वो देख सकते हैं और उस लिंक से आप ले भी सकते हैं। तो ये बुश थोड़ा सा क्लीन वगैरह करने से ये ठीक हो जाएगा, मगर ये जो वॉशर है, रबर का जो वॉशर है, ये पूरी तरह ख़राब हो गया है, ये यहाँ पर यूज़ नहीं कर सकते। तो ये जो वॉशर है ये आपको लोकल मार्केट में नहीं मिलेगा। तो चलिए इस वॉशिंग मशीन के अंदर जो बफर लगा हुआ है वो बफर ठीक है कि नहीं ठीक होगा तो पूरी तरह ये ईज़िली आपको मिल जाएगा, तो वो हम लोग ले लेंगे। तो देख सकते हो वॉशिंग मशीन में यहाँ पर बफर लगा हुआ है। तो बफर के चारों साइड में अच्छी तरह से चेक कीजिए, तो यहाँ पर कोई भी जगह फटा हुआ है नहीं, पूरी तरह अच्छा है। अभी तक कोई भी दिक्कत नहीं आया है। तो ये बफर हम लोग नहीं चेंज करेंगे, तो औशर तो नहीं मिलेगा, तो औशर हम लोग यहाँ पर तैयार करेंगे। तो कोई भी मार्केट से ऐसे आपको बुश आपको मिल जाएगा। तो देख लीजिए आपके लोकल मार्केट में मिल रहा है कि नहीं। तो मेरे लोकल मार्केट में इजीली मिल गया है। तो ऐसे कोई भी ख़राब हो गया है तो उसे आप यहाँ पर तैयार कर सकते हैं। तो देखिए ऐसे हमने यहाँ पर तैयार किया है। तो अंदर की साइड में यहाँ पर जो बुश है, बुश हमने यहाँ पर लगा दिया है और जितना आपको चाहिए उसी हिसाब से आप धीरे धीरे करके एक काट कर लीजिए। तो ये जो हिस्सा है ये चाई साइड से हमने काट कर लिया है। और बुश जहाँ पर होगा तो देखिए ये अच्छे से हमने क्लीन यहाँ पर कर लिया है। तो क्लीन करने के बाद यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं आ रहा है, इजीली यहाँ पर जा रहा है। फिर भी आपको यहाँ पर अच्छी तरह से ग्रीस वगैरह करके यहाँ पर लगाना है।
और रबर का जो वॉशर तैयार किया है तो वो वॉशर इस बफर के अंदर जा रहा है कि नहीं, वो भी आपको चेक करना है। अच्छी तरह से जा रहा है तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगा, और नहीं जा रहा है तो फिर से आपको बाहर की साइड से धीरे धीरे करके काट करके थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा। और ये भी आपको ध्यान में रखना है, इतना छोटा मत कीजिएगा जो इसीलिए यहाँ से निकल जा रहा है, तो थोड़ा सा यहाँ पर टाइट होगा तो ही अच्छा होगा। तो सारा सेटिंग यहाँ पर हमने कर लिया है। अभी जो ऑशर है, ऑशर के इस जगह भी हमने थोड़ा सा गीच कर लेंगे, और ट्यूब के जहाँ पर ये बूश रहेगा वहाँ पर भी हम लोग अच्छी तरह से गीच कर लेंगे। अभी सेटिंग करने के टाइम यहाँ पर जहाँ पर जो रबर का जो ऑशर और जो बूश है, बूश यहाँ पर हम लोग अच्छी तरह से यहाँ पर फिक्स कर लेंगे, और उसके बाद जो ट्यूब है, ट्यूब धीरे धीरे करके यहाँ पर हम लोग दे देंगे। थोड़ा सा टाइट हो रहा है तो भी कोई भी दिक्कत नहीं आएगा, तो यहाँ पर इजीली चल गया है। अभी यह जो ट्यूब है, ट्यूब हमने यहाँ पर धीरे धीरे करके दे रहे हैं, और आपको देखना है नीचे की साइड से जा रहा है कि नहीं। और एक बात, यहाँ पर जो नाट लगाने की जगह जो काट मार्क दिया गया है वो आपको देख लेना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर जो अंदर की तरफ देने के टाइम भी आपको थोड़ा थोड़ा करके प्रेशर दे के आपको मूव करके यहाँ पर देना पड़ेगा। और जो काट मार्क है वो काट मार्क भी इजीली आपको मिल जाएगा, तो ठीक है। नहीं मिल रहा है तो वो देख के ही आपको यहाँ पर टाइट देना है। जो नाट बोल्ट यहाँ पर आप लगाएंगे तो वो देख के ही आपको यहाँ पर लगाना है। तो नाट लगाने के टाइम अंदर की साइड में जो बोल्ट है, बोल्ट थोड़ा सा आप लूज़ कर लीजिएगा, उसके बाद आप टाइट दीजिए। तो देखिए यहाँ पर काट मार्क आपको मिल गया है तो ठीक है, नहीं तो ऐसे करके आप स्क्रू ड्राइवर से आप जो ग्रीस लगा हुआ है, ग्रीस क्लीन करके आप देखिए यहाँ पर जो काट मार्क है कि नहीं। सबसे पहले नाट आप अच्छी तरह से टाइट दीजिए। टाइट होने के बाद यहाँ पर जो बोल्ट है, बोल्ट आप टाइट दीजिए, और जो काट मार्क है, काट मार्क की वहाँ पर ही आपको देना पड़ेगा, नहीं तो ये स्लिप हो जाएगा। तो नाट बोल्ट हमने अच्छी तरह से यहाँ पर टाइट दे दिया है। अभी यहाँ पर एसी सप्लाई दे के हम लोग देखेंगे यहाँ पर ठीक से रोटेट हो रहा है कि नहीं। तो फ्रेंड प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गया है, और आपके ये जो बफर है, बफर पूरी तरह ख़राब हो गया है, और नीचे की साइड में फटा हुआ है तो भी कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। ऊपर की साइड में ख़राब हो गया है तो आपको ये जो बफर है, बफर नया लेना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर नीचे की साइड में थोड़ा सा ख़राब हो गया है, तो फिर भी हम लोग ये लगा रहे हैं। और देखिए अभी ये कैसे आपको सेटिंग करना है, तो ऊपर की साइड में जो ढक्कन है ये बस यहाँ पर कोई भी स्क्रू वगैरह नहीं है, बस आप प्रेशर देने से ही ये लग जाएगा। और स्प्रिंग लीड यहाँ पर 2 पॉइंट रहेगा, तो 2 पॉइंट में ऐसे आपको फंसा देना है। अभी जैसे ओपन किया था ऐसे ही आपको यहाँ पर सब लगा देना है। यहाँ पर जो टाइमर का जो जगह है दिया गया है वो आप लगा दीजिए। लगा के जितना सारा स्क्रू वगैरह है वो स्क्रू से आप अच्छी तरह से टाइट दे दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर जो ड्रेनेज करने के लिए जो नॉब दिया गया है, तो उस वायर को यहाँ पर अच्छी तरह से फंसा देना है। तो देखिए ये हमने यहाँ पर लगा दिया है। अभी यहाँ पर जो ड्रेनेज करने के लिए जो नॉब दिया गया है ईजिली अच्छी तरह से यहाँ पर काम करेगा।
तो फिर ऐसे करके आपके जो सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, तो वहाँ पर कपड़े आप ठीक से दे रहे हैं। आप सबसे पहले चेक कीजिए, कपड़े ठीक से देने के बाद भी यहाँ पर साइड बहुत साउंड आ रहा है। धीरे-धीरे आप टाइम ज़्यादा कर रहे हैं और तब भी बहुत साउंड आ रहा है, साइड में ज़्यादा लग रहा है और साउंड आ रहा है। तो ऐसे केस में नीचे ऐसे आप ओपन कीजिए, ओपन करके देखिए यहाँ पर जो रबर का जो वॉशर दिया गया है, ऊपर की साइड में रबर का वॉशर ठीक है, तो नीचे उसके अंदर जो अम, अ, जो बुश है, बुश आप चेक कीजिए, यहाँ पर बुश ठीक से मूव हो रहा है कि नहीं, नहीं हो रहा है तो खोल के आप अच्छी तरह से यहाँ पर क्लीन करके फिर आप यहाँ पर ऑयल वगैरह लगा के आप दे दीजिए। यहाँ पर जो वॉशर है, वॉशर भी आप चेक कीजिए। तो मेरे एक केस में यहाँ पर जो वॉशर है, वॉशर खराब होने के वजह से ये प्रॉब्लम हो रहा था। तो आप देख लीजिए, आपके वॉशर खराब है तो वॉशर आप ऐसे करके आप तैयार कर सकते हैं। लोकल मार्केट में वॉशर आपको नहीं मिलेगा, यहाँ पर जो बुश है, बुश भी आपको नहीं मिलेगा। मगर यहाँ पर जो सेक्शन है, प्रॉपर जो सेक्शन है, ये पूरी तरह आपको ऑनलाइन में आपको मिल जाएगा। तो ऑनलाइन का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पर जाकर आप इसका प्राइस देख सकते हैं और उस लिंक से आप ले भी सकते हैं। लोकल मार्केट में भी आपको मिल जाएगा। तो यही छोटा-सा जानकारी देने के लिए ये वीडियो मैंने तैयार किया है। तो थैंक्स ये छोटा-सा वीडियो देखने के लिए और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा और ऐसे और भी वीडियो देख सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को दबा दीजिए।